हेलो गाइस, ये है मेरा मिनी डीजे सेटअप। चलो आपको इसकी साउंड क्वालिटी सुनाते हैं। जी अभी प्रोमो दे मेरी किस्से सुनोगे तो रो दोगे। लश्करी खुशी बच्चों दीनी दोनों से भली बात थी। हमें रोका था वो तो परिवार खुश, मुझे तुम क्या ही रोकोगे। बिस्तर बना देंगे नोटों के अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। रुकेगी कलम नहीं जब तक जिंदा मैं मरूंगी तब तक निकला है जिंदा। मुझे लगता है जानती सब मैं हार या जीत की होती नहीं चिंता। मैं सुनती हूँ लोगों को ज्यादा नहीं पर मैं जानती सबके हूँ दिल का। मेरे होते पड़ोसी अमीर जो पैसा या बातें बनाने से मिलता लो आदत डाल मैं रुकू ये होगा नहीं सोचा नहीं किसी